एक हरे भरे जंगल के किनारे एक छोटा सा तालाब था। उसी तालाब के पास एक पुराना गोदाम था, जहां मोटू नाम का एक बेवकूफ चूहा रहता था। मोटू बहुत सीधा सादा था, लेकिन उतना ही आलसी और लालची भी। उसे बिना मेहनत के खाना चाहिए होता था। उसी तालाब में रहती थी टिंकू नाम की एक बत्तख। टिंकू बहुत समझदार, फुर्तीली और थोड़ी शरारती भी थी। जंगल के सारे जानवर जानते थे कि टिंकू से चालाकी करना आसान नहीं है। एक दिन मोटू चूहा गोदाम से निकलकर तालाब के पास पहुंचा। उसने देखा कि टिंकू बत्तख पानी में तैरते तैरते स्वादिष्ट मछलियां पकड़ रही है। मोटू के मुंह में पानी आ गया। मोटू बोला, टिंकू बहन, तुम तो बड़ी मेहनती हो। क्या तुम मुझे भी मछली पकड़ा दोगी? टिंकू उसकी चाल समझ गई, लेकिन मुस्कराकर बोली, क्यों नहीं, लेकिन इसके लिए तुम्हें मेरी मदद करनी होगी। मोटू तुरंत राजी हो गया। टिंकू ने उसे एक टोकरी दी और कहा, तुम तालाब के दूसरे किनारे जाकर जोर जोर से नाचो। मछलियां डरकर मेरी तरफ आ जाएंगी। मोटू बेवकूफ था, उसे कुछ समझ नहीं आया। वह किनारे जाकर उछल कूद और नाचने लगा। उसकी हरकतें इतनी अजीब थीं कि जंगल के जानवर हंसने लगे। इधर टिंकू आराम से मछलियां पकड़कर खा रही थी। थोड़ी देर बाद मोटू थक गया और बोला, अब मेरी मछली कहाँ है? टिंकू ने भोला बनते हुए कहा, अरे, मछलियां तो तुम्हें देखकर तालाब से भाग गईं। मोटू उदास होकर चला गया। अगले दिन मोटू ने सोचा, आज मैं टिंकू को बेवकूफ बनाऊंगा। वह पनीर का एक टुकड़ा लाया और बोला, टिंकू, यह बहुत खास पनीर है। अगर तुम मुझे रोज मछली दोगी तो मैं यह तुम्हें दे दूंगा। टिंकू हंस पड़ी और बोली, ठीक है, लेकिन पहले इसे पेड़ पर टांग दो ताकि धूप लगे। मोटू जैसे ही पेड़ पर चढ़ा, उसका पैर फिसला और पनीर नीचे तालाब में गिर गया। टिंकू ने तुरंत पनीर निकाल लिया और बोली, धन्यवाद मोटू, आज का खाना मिल गया। मोटू फिर ठगा गया। आखिरकार मोटू को समझ आ गया कि बेवकूफी और लालच से हमेशा नुकसान होता है। उसने टिंकू से माफी मांगी और मेहनत करना सीख लिया।